बच्चे हों या बड़े हों, जिनको नई खांसी स्टार्ट होती ना, थोड़ी थोड़ी खांसी होना स्टार्ट होती है, उनके लिए रामबाण इलाज है। आपको लेनी है 2 लौंग फूल वाली, जिसमें फूल हो, उनको अच्छे से भूंज लेना है गैस पे रख के। गैस पे भूनने के बाद इनका पाउडर बना लेना है। पाउडर के बाद इसमें लेनी है शहद। शहद और जो लौंग का पाउडर है उसको इतने अच्छे से मिक्स करना है जैसे च्यवनप्राश की कंसिस्टेंसी होती ना, वे उतनी देर मिक्स करना है जब तक कि च्यवनप्राश की तरह ना हो जाए। मिक्स करने के बाद अपने आप बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए। अगर आप छोटे बच्चों को दे रहे हैं तो 1 लौंग दें, अगर आप बड़े बच्चों के लिए दे रहे हैं या फिर बड़े लोगों को दे रहे हैं तो आप 2 लौंग दे सकते हैं।